गाइस ये जो स्विफ्ट बर्ड होता है, आप स्क्रीन पे स्विफ्ट बर्ड की पिक्चर देख रहे होगे। गाइस जो ये स्विफ्ट बर्ड की ये खासियत है, ये बहुत ही यूनिक बर्ड है। गाइस ये उड़ते हुए ही खाना खाता है, उड़ते हुए ही सोता है और उड़ते हुए ही पानी पीता है। यस गाइस, ये सब कुछ उड़ते हुए ही करता है। और गाइस ये हवा में इतना एक्सपीरियंस हो चुका है कि कई स्विफ्ट बर्ड तो 10-10 महीने तक हवा में ही रहते हैं। और गाइस इसकी जो स्पीड होती है उड़ने की, वो 1.6 किलोमीटर पर आवर की होती है। गाइस दैट्स अमेजिंग। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर।